क्या आप या आपका जीवन साथी खर्राटों की वजह से परेशान है और रात को आप इनसे बहुत परेशान होते हैं तो ये घरेलू उपाय आपके लिए रामबाण सिद्ध हो सकते हैं। खर्राटे निकलना सोने के समय एक आम बात है, परंतु लंबे समय तक इस प्रकार की समस्या के होने से लोगों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। वैसे तो खर्राटे निकलने के कई कारण हैं, परंतु इसके मुख्य कारणों में हमारे गले की श्वास नली में संकुचन होना है। इसके अलावा जैसे जैसे श्वास नली के ऊपरी दीवार जो हमारे नाक से जुड़ी होती है उसमें सिकुड़न होना भी एक कारण है। आइए जानें खर्राटों के महत्वपूर्ण कारण और इसके रामबाण इलाज। खर्राटों के कुछ सामान्य कारण। गले की श्वास नली में संकुचन होना, श्वास नली की ऊपरी दीवार जो हमारे नाक से जुड़ी होती है उसमें सिकुड़न होना, हमारे सोने के तरीकों से अर्थात लंबे समय तक एक ही मुद्रा में सोने से यह समस्या उत्पन्न होती है। ठंडे मौसम के कारण, ठंडी चीज़ों के सेवन करने से, धूम्रपान एवं अल्कोहल की अधिक मात्रा का सेवन से, किसी कारणवश अगर गले में संक्रमण के कारण गले में सूजन होने पर भी खर्राटे आते हैं। जानिए खर्राटे से संबंधित समस्या से बचने के लिए आसान रामबाण उपाय। अपने सोने के तरीकों को बदलें। अगर आपको एक ही मुद्रा में सोने की आदत है तो ये आपको खर्राटे जैसी समस्याओं से ग्रसित कर सकती है। आप सोने के समय करवट बदल के सोने का प्रयास करें। अपने नाक की सफाई में ध्यान दें। खर्राटे जैसी समस्याओं का मुख्य कारण हमारे श्वास नली में पड़ने वाली बाधा है, जो नाक में जमी धूल मिट्टी के कारण भी हो सकती है। अतः हमें हमारे नाक को साफ रखना चाहिए। धूम्रपान से परहेज। धूम्रपान किसी भी सूरत में सेहत के लिए हानिकारक साबित होता है, अतः इसके परहेज करने से भी खर्राटे जैसी समस्या से बचा जा सकता है। गर्म पानी। रोज़ाना सोने से पहले गर्म पानी पिएं। इससे गले की श्वास नली खुलती है और खर्राटे नहीं आते। एक गिलास गर्म पानी रोज़ाना सोने से पहले पिएं। गर्म पानी से गर्गल करने से गले में होने वाली संकुचन से राहत मिलती है, जिससे भी खर्राटे होने से बचा जा सकता है। गार्गल करें। एक गिलास गर्म पानी लें, 1 चम्मच नमक लेकर उस गर्म पानी में घोल दें। दिन में 2 बार सुबह उठने के बाद एवं रात को सोने से पहले पानी से गार्गल करें। शहद। शहद में कई प्रकार के मेडिसिनल गुण पाए जाते हैं। रोज़ाना शहद के इस्तेमाल से गले में होने वाली तकलीफ दूर होती है। रोज़ाना 2 से 3 बार 1 चम्मच शहद का सेवन करें। सोने से पहले 1 चम्मच शहद ज़रूर लें। लहसुन और सरसों के तेल से मालिश। लहसुन और सरसों के तेल बहुत ही लाभकारी है और वायरल फीवर में बहुत काम भी आता है। लहसुन को सरसों के तेल में गर्म करके एवं गले व छाती की मालिश करने से श्वास लेने में होने वाली रुकावट दूर होती है। 2-4 लहसुन के दाने से छिलका निकाल लें, फिर उसे हल्के से कूट कर छोटे छोटे दानों में बदल दें। 4 या 5 चम्मच सरसों के तेल को किसी बर्तन में डाल लें और फिर उसमें लहसुन के टुकड़ों को डालकर लाल होने तक गर्म करें। रोज़ाना सोने से पहले उसके गर्म तेल से अपनी छाती एवं गर्दन की मसाज करें। ठंडे पानी या ठंडी चीज़ों से परहेज। ठंडे